ए रात को दिन और दिन को रात बनाने वाले, ए जमीन और आसमान के मालिक, तू हर शय पर कादिर है। मुझे जल्द इस आजमाइश से निकाल, मुझे दुश्मन के सामने रुसवा न करना, जालिम के आगे मगलूब होने न देना। ए अल्लाह, मेरी बीवी, मेरी माँ और मेरा कबीला मेरा मुंतजिर है, उन्हें इंतजार की इस अजियत से निकाल दे। चाहे मेरे टुकड़े टुकड़े कर दे, मुझे इनके खिलाफ साबित कदम रखना मेरे रब।